ये देखिए, जब हाथी का दिमाग काम करना बंद करता है तो फिर रास्ते में आने वाली किसी भी चीज़ को आसानी से छोड़ती नहीं है। जो भी आता है उसको पहले। और आप भी ये चीज़ देख रहे हैं, ये बीच में जो बकरियों के बच्चे आ गए हैं और इन दोनों को अपने पैरों से उसने रौंद दिया है। दोनों का तुरंत डेथ हो जाता है। यही है हाथी का डेथ, देखिए।